तेजी से आ रही ये ट्रेन इस डॉग के ऊपर से निकल जाती है। जब ये पूरी ट्रेन निकल जाती है तो पता चलता है कि ये डॉग सदमे में चला जाता है और जोर जोर से रोने लग जाता है। ये डॉग रेलवे ट्रैक पर ही लड़खड़ाने लगता है। इसके बाद ये भला आदमी इस डॉग के सिर पर पानी डालता है ताकि ये डॉग थोड़े होश में आ सके और ये डॉग कहीं दूसरी ट्रेन की चपेट में न आ जाए, इसलिए इसको उठाकर ऊपर प्लेटफॉर्म पर छोड़ देते हैं और इसके पूरे शरीर पर पानी डालते हुए इसकी मालिश करते हैं, जिसकी वजह से ये डॉग थोड़े होश में आने लगता है। दोस्तों सच में इंसानियत आज भी जिंदा है।